अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। वेलकम टू सुमेरा का जहाँ टेस्ट एंड टिप। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, खैरियत से हूँ। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ होम रेमेडी, घरेलू टोटका, घरेलू कावा, सीने में जलन, बलगमी खांसी, नाक बंद होने का। जिन बच्चों को, जिन बड़ों को हर टाइम नाक बंद रहती है, सीने में जलन होती है, सीने में जकड़न महसूस होती है और बलगमी खांसी जिनकी नहीं जाती, जो हर मौसम में जैसे जैसे मौसम बदलता है तो अक्सर लोग, बड़े भी, बूढ़े भी, जवान भी, बच्चे भी मौसम बदलने का इफ़ेक्ट लेते हैं और उनको एलर्जी हो जाती है। ना सिर्फ एलर्जी हो जाती है बल्कि सीना ख़राब हो जाता है अक्सर लोगों का, जो कि बहुत ही जो सही नहीं होता है। बहुत मुख्तलिफ़ किस्म की एंटीबायोटिक यूज़ करते रहते हैं जिससे उनकी सेहत पे असर पड़ता है, लेकिन खांसी ठीक नहीं होती, नाक नहीं खुलता और उनके सीने की बंदिश जो है, जकड़न है, वो ख़त्म नहीं होती। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद करामत घरेलू टोटका लेके आई हूँ, घरेलू कावा लेके आई हूँ, जिसको ना सिर्फ आप यूज़ करेंगे बल्कि आपके एक दफ़ा या 2 दफ़ा ही पीने से इसको आपकी चाहे जितनी भी पुरानी बलगमी खांसी हो, नज़ला हो, ज़ुकाम हो या नाक का बंद है या फिर आपके सीने में जकड़न है, वो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के फजल करम से ठीक हो जाएगा। इस कहवे को छोटे बच्चे भी यूज़ कर सकते हैं और बड़े भी यूज़ कर सकते हैं। इसके यूज़ करने का तरीका, इस्तेमाल भी मैं आपको बता दूंगी और आपको मैं चलें स्टार्ट करते हैं अपना कावा बनाने का। जो इसमें जो जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ होंगे वो बताती चलूँ और साथ ही साथ उसके फ़ायदे बताती चलूँ कि इनके क्या क्या फ़ायदे हैं और हम कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स यूज़ कर रहे हैं। सबसे पहले हमने लिया है काला ज़ीरा। काला ज़ीरा जो कि हर घर में मौजूद होता है और गरम मसाले में ये आसानी से अवेलेबल होता है और इसके ये फ़ायदे हैं काले ज़ीरे के कि ये कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है और आपके जो सांस लेने की तकलीफ़ है या बलगमी खांसी है जिनको, उस बलगम को ये पिघलाने में बहुत ही मुफीद और कारआमद है। सेकंड नंबर पे जो हमारे पास इंग्रेडिएंट्स है वो है जिंजर, अदरक, जो कि हर घर में मौजूद होती है, जो सबको पता है, जो कि सालन में यूज़ की जाती है। अदरक के बहुत सारे फ़ायदे हैं, अगर मैं बनाने बैठ जाऊँ तो मेरी वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। कुछ फ़ायदे मैं आपको बताती चलूँ अदरक के क्या फ़ायदे हैं। अदरक बलगमी खांसी को पिघलाने में, बलगम को पिघलाने में बहुत काम करता है। अदरक गैस को दूर करता है, जिसको गैस की प्रॉब्लम होती है वो गैस को दूर करता है। अदरक जो है बच्चों की नज़ला, ज़ुकाम, खांसी में बहुत मदद देता है। अदरक का वैसे भी कावा बनाकर पीने से जो है बहुत फ़ायदा होता है, लेकिन इन तमाम इंग्रेडिएंट्स को मिलाकर अगर पिया जाए, बनाकर इस तमाम इंग्रेडिएंट्स को कावा पिया जाए तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। लेकिन सिर्फ़ अदरक का कावा भी पीने से भी बहुत फ़ायदा होता है। अदरक जो मेन इंग्रेडिएंट्स है वो अदरक है, जो कि आपकी बलगमी खांसी का जो बलगम है, जो सीने में जो बलगम जम जाता है उसको पिघलाने में बहुत काम करता है और नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, सर में दर्द, इसको ये बहुत दूर करता है। इसको सिर्फ़ पानी में उबाल कर भी और 1 चम्मच शहद मिलाकर पीने से भी बहुत फ़ायदा होता है। लेकिन ये तमाम इंग्रेडिएंट्स यूज़ करके अगर आप कावा बनाएंगे तो उससे ज़्यादा फ़ायदा होगा। थर्ड इंग्रेडिएंट्स हमारे पास है चाय की पत्ती, जो कि आम हर घर में मौजूद होती है, जिससे आप चाय बनाते हैं। तो ये हम सिर्फ़ कलर के लिए यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद हमारे पास फोर्थ इंग्रेडिएंट्स है सिनेमन स्टिक, दालचीनी जिसे कहते हैं, दालचीनी, जो कि बहुत है तो बहुत छोटी सी लेकिन बहुत काम की चीज़ है। दालचीनी से भी आपका सांस लेने में, जो आपके सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, जब नज़ला ज़ुकाम होता है तो ये आपके फेफड़ों को जो है ना सही करता है और आपके जो बलगम जमा होता है, आपका इम्यून सिस्टम ठीक करता है, जो कि बीमारियों से हमें बचाता है, उसमें हमें बहुत काम करता है हमारा और बलगम पिघलाने में काम करता है
और सांस लेने में जो प्रॉब्लम होती है उसको दूर करता है। बाकी 5th नंबर पे हमारे पास आ गया चीनी, शुगर, जो कि आप अपने टेस्ट के मुताबिक यूज़ करें। अगर जिनको चीनी नहीं अच्छी लगती तो वो ना यूज़ करें। विदाउट शुगर के भी आप कावा बना के पी सकते हैं, लेकिन जो छोटे बच्चे हैं वो कुछ कड़वाहट हो जाती है इसमें, तो वो चीनी के बग़ैर अक्सर बच्चे जो है ना कावा नहीं पी सकेंगे, नहीं पी पाते। तो उनके लिए जो है चीनी इसलिए यूज़ की गई है, मैंने इसलिए यूज़ की है। टेस्ट के मुताबिक अपने चीनी यूज़ करें। बाकी रही 6 नंबर पे मेरे पास आ गई छोटी इलायची, जो कि यूज़ की जाती है खुशबू के लिए, मैं यूज़ कर रही हूँ। फिर उसके बाद मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स हमारे पास आया लौंग। इसमें सिर्फ हम 2 लौंग यूज़ करेंगे, 2 से 3 लौंग यूज़ करेंगे। लौंग के फ़ायदे आपको मैं बताती चलूँ। लौंग से आपको क्या होगा, लौंग हमारी कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, हमारे हाजमे को ठीक करता है, हमारी सांस लेने में जो तकलीफ़ होती है उसको दूर करता है, हमारी खांसी ठीक करता है, हमारी बलगम को पिघलाता है, और आपका जो इम्यून सिस्टम है, लौंग और दालचीनी ये हमारे इम्यून सिस्टम को बेहतर बनाता है। चलें स्टार्ट करते हैं, टाइम ज़ाया किए बगैर कावा बनाना शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट। फ्लेम मैंने ऑन कर दी है, इसमें 2 कप पानी डाल दिया है मैंने, और अब इसमें हम 1 चुटकी इतना सा ये डालेंगे चाय की पत्ती। इसी तरीके से आप ये 1 दालचीनी का टुकड़ा 1 इंच का ये डाल देंगे साथ ही साथ, और साथ ही साथ आप जो है इसमें ये छोटी इलायची बिल्कुल खोल के इस तरह डालेंगे, ओपन करके, ताकि इसका खुशबू अच्छे तरीके से आ जाए। और 2 लौंग हम इसमें ऐड कर देंगे। अभी इसमें 2 लौंग जाएंगे, 2 लौंग। इसी तरीके से हमारी 1 चुटकी, बल्कि इससे थोड़ा कम डालेंगे, 1 चुटकी हमारा काला ज़ीरा, और हमारे पास काली चाय जो है वो 1 चुटकी जाएगी। अदरक मैंने पीसेस में देखिए ये काट के रख दिए हैं, 3 पीसेस इस तरीके से। इससे ज़्यादा नहीं ऐड कीजिएगा वरना बहुत ज़्यादा कड़वी हो जाएगी, और बच्चे अगर पी रहे हैं तो बच्चे नहीं पी पाएंगे। बाकी शुगर आप अपने टेस्ट के मुताबिक यूज़ करें, जितना आपको चाहिए मीठा। अगर ये आपको चीनी नहीं चाहिए तो आप इसकी जगह पे हनी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो है मैं थोड़ी सी हम, क्योंकि मुझे और मेरे बच्चों को इतनी ज़्यादा चीनी पसंद नहीं है, शुगर पसंद नहीं है, तो मैं इस 1 टीस्पून में जो है चीनी डाल रही हूँ बस। तो अभी जो है ये हम कवर करके इसको बॉईल होने तक पका लेंगे, ताकि ये पक जाए। इसको आप बॉईल होने तक कावे को ढककर पका लें, ताकि इसमें बॉईल आ जाए। जब इसमें बॉईल आ जाएगा तो फिर मैं आपको इसको कप में निकाल के बताती हूँ। कावा हमारा बॉईल हो चुका है, इसको ज़्यादा नहीं पकाना, बस इस तरह हल्का हल्के बबल्स आने लगे और हल्का से इसका कलर चेंज हो जाए और अरक निकल जाए तो हम इसको निकाल लेंगे। अभी माशाल्लाह कावा हमारा बॉईल हो चुका है सही से। अभी हम फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसको मैं स्ट्रेनर से छान के कप में निकालती हूँ। जी जनाब, कावा हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप ये यूज़ करें। छोटे बच्चे ये आधा कप छोटे बच्चों को दें और बड़े बच्चे फुल कप ये यूज़ करें, और इंशाअल्लाह ताला जितनी भी
पुरानी से पुरानी नज़ला, खांसी, गला ख़राब, सीने में जकड़न और बलगमी, स्पेशली बलगमी खांसी, जिनके बलगम जम जाता है जो निकलता ही नहीं है, रेशा बन जाता है और फिर वो बहता ही रहता है। अक्सर बच्चों का भी बड़ों का भी नाक के ज़रिए से बहता है, खांसी के ज़रिए से रेशा निकलता ही रहता है, ख़त्म ही नहीं होता। तो इंशाअल्लाह ताला आप ये कावा पिएंगे, ना सिर्फ आपके 1 या 2 टाइम या ज़्यादा से ज़्यादा 3 टाइम आपका ये यूज़ करने से ही आपको ख़ुद ब खुद फ़र्क लग जाएगा कि आपकी खांसी में बेहतरी आई है या नहीं, सीने में बलगम, जकड़न, नज़ला, ज़ुकाम में आपको फ़र्क नज़र आ जाएगा और आपको ये डॉक्टर की जो एंटीबायोटिक यूज़ करते रहते हैं उससे भी छुटकारा मिल जाएगा। तो इसके यूज़ करने का तरीका भी मैंने आपको बता दिया है कि छोटे बच्चे हाफ़ कप लें, 2 से 3 टाइम दिए उनको दवाई की सूरत में। इसी तरह बड़े जो लोग हैं, बड़े बुज़ुर्ग हैं, जवान हैं, वो 3 टाइम इसको फुल कप पिएँ दवाई की सूरत में। तो इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत फ़र्क लगेगा, बहुत फ़ायदा होगा और आप मुझे दुआएं देंगे और डॉक्टर के ख़र्चे से भी आप बच जाएंगे। तो इस दुआ के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। जहाँ रहें खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए कि आप किस किस्म की मज़ीद होम रेमेडी देखना चाहते हैं, टोटके आपको चाहिए, क्या देखना चाहते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में लाजमी बताइएगा और ये ज़रूर ट्राई करके मुझे बताएं कि आपको कैसा लगा। अल्लाह हाफ़िज़।